الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة فاتحة قرآن پاک کی سب سے پہلی سورت ہے اور پورے قرآن کے جتنے مضامین ہیں ان سب کا خلاصہ ہے سورہ فاتحہ پورے قرآن کی گویا تمہید ہے پیش لفظ ہے یہی معنی ہے فاتحہ کی اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ نماز میں قرآن پڑھا جائے تو اللہ نے ایسا انتظام کیا پورا قرآن تو نماز میں نہیں پڑھا جا سکتا ہر رکعت میں یا ہر نماز میں پورا قرآن پڑھا جائے یہ تو ممکن نہیں تو اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام کیا کہ ہر رکعت میں ایک مرتبہ پورے قرآن کا خلاصہ پڑھا جائے یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت ہو اور پھر بقیہ پورے قرآن میں سے کچھ حصہ پڑھا جائے فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنْ یہ جتنا ہو سکے آسانی کے ساتھ پڑھو قرآن چونکہ اللہ کی کتاب ہے جس طرح اللہ کی ذات لامحدود ہے اللہ کا کلام بھی لامحدود قرآن پاک کے تمام معانی اور تمام مضامین کا احاطہ کر لینا کسی انسان کے بس کی بات نہیں جس نے جتنا سمجھا ہے بس اپنی حیثیت کے مطابق اور اللہ نے اس کو جتنی توفیق دی اس توفیق کے مطابق سمجھا کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے جتنا سمجھا بس اس سے آگے قرآن میں کوئی علم نہیں ہے کوئی مضمون نہیں ہے کوئی معنی نہیں ہے یہ دعویٰ کوئی کر ہی نہیں سکتا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے سلسلے میں ارشاد فرمایا لا تنقضی عجائبہ الی یوم القیامہ قرآن پاک کے نئے نئے مضامین قیامت تک کبھی ختم نہیں ہوں یہ بھی قرآن پاک کا ایک معجزہ ہے اتنی بڑی کتاب جس میں احکام بھی ہیں قوموں کے حالات بھی ہیں نعمتوں کے تذکرے بھی ہیں عذاب کے تذکرے بھی ہیں توحید کا بیان بھی ہے رسالت کا بیان بھی ہے آخرت کا بیان بھی ہے اللہ کو ماننے والوں کا بھی تذکرہ ہے نہ ماننے والوں کا بھی تذکرہ ہے اس پوری کتاب کا خلاصہ اللہ تعالیٰ نے اتنی چھوٹی سی سورت جس کی کل سات آیتیں ہیں وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کو سات آیتیں دی ہیں جو لوٹ لوٹ کر پڑھی جاتی ہیں مثانی جن کی تلاوت ہر رکعت میں کی جاتی ہے اور ہم نے آپ کو بقیہ قرآن عظیم بھی دیا ہے جس کا کچھ حصہ ہر رکعت میں یا
جہاں تلاوت ہوتی ہے وہاں ہوتا ہے. صرف سات آیتوں میں پورے قرآن کا خلاصہ سمیٹ دینا یہ اللہ ہی کے بس کی بات ہے. اور عموماً اگر انسان اس قسم کا کوئی خلاصہ پیش کرتا ہے تو وہ بے ربط ہوتا ہے, خشک ہوتا ہے, بس وہ ایک خلاصہ ہی ہوتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا. لیکن سورہ فاتحہ میں ربط بھی ہے, نہایت گہری معنویت بھی ہے. ایک طرف اس نے قرآن پاک کے تمام مضامین کو اپنے طرف اپنے اندر سمیٹا ہوا ہے, دوسری طرف خود اس کا اپنا مستقل ایک مضمون بھی ہے. اگر اس اعتبار سے دیکھیں کہ پورے قرآن میں جتنے مضامین ہیں وہ سب سورہ فاتحہ میں کس طرح آئے ہیں, تو قرآن میں توحید کا بیان ہے, سورہ فاتحہ میں توحید کا بیان ہے, قرآن میں رسالت کا بیان ہے, سورہ فاتحہ میں رسالت کا بیان ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب فرمایا صراط الذین انعمت علیہم, اور اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلائیے جن پر آپ کا انعام ہوا, اور اللہ نے دوسری جگہ فرمایا جن لوگوں پر اللہ کا انعام ہوا ان میں سب سے پہلے انبیاء کرام ہیں. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. تو توحید کا بھی بیان ہے, نبوت و رسالت کا بھی بیان ہے, آخرت کا بھی بیان ہے, مالک یوم الدین حکم بھی ہے, اللہ کے سوا کسی کی اطاعت عبادت نہیں ہونی چاہیے, اللہ کے سوا کسی سے مانگنا نہیں چاہیے, اللہ کے سوا بندوں کو کسی اور کو حاجت روا مشکل کشا نہیں سمجھنا چاہیے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اچھے لوگوں کا بھی بیان ہے الذین انعمت علیہم, برے لوگوں کا بھی بیان ہے المغضوب علیہم الضالین. ایک طرف سارے مضامین ہیں, دوسری طرف ترتیب ایسی ہے کہ ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے بندے کو ایک دعا سکھائی ہے اور ہاتھوں ہاتھ اس دعا کو قبول بھی کر لیا ہے. بندے نے مانگا اہدنا الصراط المستقیم, اللہ سیدھا راستہ دکھا دیجئے, اللہ نے کہا باقی پورا قرآن سیدھا راستہ دکھانے کے لیے ہم نے تمہیں دیا ہے, اب پڑھو پورا قرآن, اس کو سمجھو اور اس پر عمل کرو, یہی سیدھا راستہ ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدى للمتقین. جس ہدایت کا تقاضا کیا تھا اللہ تعالیٰ سے, جس ہدایت کی دعا مانگی تھی, اللہ نے اپنی بقیہ کتاب کا تعارف کراتے ہوئے, پورے قرآن کا تعارف کراتے ہوئے فرمایا اس کتاب میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے, یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. اور شرط بھی بتلا دی, ہدایت ملے گی لیکن متقی بنو گے تو ملے گی, صرف محقق بنو گے, صرف طالب علم بنو گے, صرف اسکالر بنو گے, صرف مطالعہ کرو گے, صرف پڑھو لکھو گے, قرآن پر پی ایچ ڈی کر لو گے, تم ماہر قرآن ہو جاؤ گے, لیکن تمہیں قرآن سے ہدایت نہیں ملے گی جب تک متقی نہیں بنو گے. ہدایت پانے کے لیے متقی بننا ضروری ہے. ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے مانگنا سکھایا تو مانگنے کا سلیقہ بھی سکھایا. جب اللہ سے مانگ رہے ہو تو پہلے اللہ کی تعریف کرو, پہلے اپنی بندگی کا اقرار کرو, پہلے اس کا اقرار کرو کہ اللہ میں آپ کے ہی در کا بھکاری ہوں, میں آپ کا در چھوڑ کر کہیں جانے والا نہیں ہوں, تب مانگنے کی اجازت دی جائے گی. اب مانگو, اب اللہ تعالیٰ دے. تو وہ قبولیت دعا کی شرطیں بھی اللہ تعالیٰ نے سکھا دی. اللہ کی عظمت, اللہ کی بڑائی, اللہ کی کبریائی, اللہ کی طاقت اور قدرت کو دل میں بیٹھاؤ, دل میں اس کا یقین پیدا کرو, اور پھر اپنی عاجزی, اپنی کمتری, اپنی بندگی کا اقرار اور اعتراف کرو کہ اللہ میں بہت چھوٹا ہوں, میں آپ کے در کا پجاری, میں آپ کے در کا بھکاری, اور میں کیا, میرا باپ بھی, میری ماں بھی, میرے بڑے بھی, میرے چھوٹے بھی, اللہ سب آپ کے در کے منگتے, سب آپ کے در کے بھکاری, سب آپ کے در کے پجاری. جو کچھ ملا ہے آپ کے پاس سے ملا ہے, جو کچھ ملے گا آپ کے پاس سے ملے گا. تو پھر اشارہ ہوتا ہے ہاں بندے اب تو اس قابل ہو گیا ہے کہ دامن پھیلا کر مجھ سے کچھ مانگے اور میں تیری مرادوں کا دامن بھر دوں, اب مانگ لے, کیا مانگنا ہے میں دے دوں. اور پھر یہ بھی سکھا دیا
कि जब मांगने का मौका मिल जाए तो क्या चीज है मांगने की। कोई किसी बादशाह के दरबार में जाए और बादशाह खुश होकर कहे आज मांग लो जो मांगना है, और वो कहे ठीक है 5 रुपए दे दिए, उससे बड़ा कोई बेवकूफ होगा? हालांकि ये भी एक सवाल है, वो दे देगा, लेकिन शायद बादशाह भी कहेगा आइंदा इसको दरबार के अंदर आने की इजाजत नहीं। ये कोई मांगने की चीज है? क्या मांगेगा आदमी? अगर शाही दरबार से इशारा मिल जाए जो मांगना है मांग लो, कम से कम एक अच्छा सा घर तो मांगेगा, एक अच्छी सी सवारी तो मांगेगा, कुछ जमीन जायदाद, दुनिया में जो मांगा जाता है, हीरे मांगेगा, मोती मांगेगा, जवाहिर मांगेगा? कोई बादशाह से जाकर कंकर और पत्थर मांगता है? आप अपने मुल्क की जमीन की एक मुट्ठी खाद दे दीजिए मुझे, और आपकी हुकूमत में तो बहुत सारे अच्छे अच्छे पहाड़ हैं, उनमें से पहाड़ों में से एक पत्थर दे दीजिए मुझे। और जब बादशाह उसकी मुरादें पूरी करेगा, वो जो मांगेगा वो देगा, तो फिर उसको मट्टी भी मिल जाएगी, पत्थर भी मिल जाएगा, कंकर भी मिल जाएगा। जब वो जमीन देगा घर बनाने के लिए, पैसे देगा घर बनाने के लिए, तो उस पैसे से वो कंकर भी खरीद लाएगा, पत्थर भी खरीद लाएगा, सीमेंट भी खरीद लाएगा, मट्टी भी खरीद लाएगा, सब कुछ मिलेगा। लेकिन ये कोई मांगने की चीज है कि वो कहे कि मांग लो जो मांगना है और उससे कंकर और पत्थर मांगा जाए? अल्लाह सिखा रहे हैं जब मेरे दरबार में हाजिरी हो और मेरी तरफ से इशारा हो बंदे मांग ले जो मांगना है, तो टूटी फूटी चीज मत मांगना, मुझसे हिदायत मांगना। हिदायत अगर तुमको हिदायत मिल गई ना, तो दुनिया की नेमतें क्या चीज है? वो तो मैं उनको भी देता हूं जो हिदायत से महरूम है, तो तुम्हें क्यों नहीं दूंगा? लेकिन जो हिदायत से महरूम है, मैं उनको सिर्फ दुनिया की नेमतें देता हूं, आखिरत की कोई नेमत नहीं दूंगा। फिर मैं तुमको दुनिया की नेमतें भी दूंगा, आखिरत की नेमतें भी। मांगना तो यह है कि बंदा अल्लाह से अल्लाह को मांगे, अल्लाह मैं तो आपसे आपको मांग रहा हूं, अल्लाह इस रमजान में हमें तौफीक दे कि हम वाकई दिल की गहराइयों से अल्लाह को मांग लें और अल्लाह हमारे बन जाए, हम अल्लाह के बन जाए, बस फिर क्या कमी है। एक बादशाह की बहुत सारी बांदियां थी, बीवियां थी, हरम में बहुत सारी खवातीन थी, एक बांदी थी उसकी जो दूसरी बांदियों की तरह बहुत खूबसूरत नहीं थी, लेकिन बादशाह की तवज्जो उसकी तरफ बहुत रहती थी, कुछ खास नजर इनायत होती थी। तो जो हरम की वो दूसरी औरतें थी, उन्होंने कहा ना अकल की ना शक्ल की, पता नहीं क्या घोल के पिला दिया है बादशाह को, लगता है कहीं से कुछ छू करा दिया है, कुछ पिला दिया है, कुछ खिला दिया है, कुछ पढ़ के भोग दिया है, हर वक्त बादशाह इसी का दीवाना रहता। एक दिन बादशाह ने चाहा कि वो बकिया औरतों को बतलाए कि इसकी असल खूबी क्या है, मैं इससे इतनी मोहब्बत क्यों करता हूं। तो दरबार में सबको जमा किया और दरबार में नेमतें बिखरी हुई थी, खजाने को लाकर फैला दिया गया, कहीं हीरे हैं, कहीं मोती हैं, कहीं सोना है, कहीं चांदी है, खाने पीने का सामान है, उम्दा कालीने हैं, उम्दा झाड़ फानूस है। और बादशाह ने कहा आज जैसे ही मैं इशारा करूंगा, जिसने जिस चीज पर हाथ रख दिया वो चीज उसकी, लेकिन एक चीज पर हाथ रखना, क्यों नहीं इधर भी इधर भी, एक चीज पर। सब पहले से नियत कर लो किस चीज पर हाथ रखना, सबने सोच लिया।
किसी ने सोचा फला हीरा फला मोती, वो सोना वो चांदी वो ढेर, ये बांदी गदी आराम से खड़ी हुई है। बादशाह ने इशारा किया हां वक्त आ गया, तो किसी ने किसी चीज पे हाथ रखा, किसी ने किसी चीज पे हाथ रखा, ये चुपचाप खड़ी हुई। बाकी औरतों ने देख करके हंसना शुरू कर दिया, ये पगली है, इतना अच्छा मौका बार बार थोड़ी आता है। बादशाह ने भी इसको जरा नागवारी के साथ देखा कि क्या बात है, बोया मेरे दरबार में कोई चीज ही नहीं है जिसको ये ले सके, ये तो तौहीन है ना, तुमने किसी चीज पर हाथ नहीं रखा। उसने कहा हुजूर मैं आपका हुक्म समझ नहीं सकी थी, जरा फिर से बता दीजिए क्या फरमाया था आपने। कहा मैंने कहा था इस दरबार में जो जिस चीज पर हाथ रख दे। कहा दरबार में जितनी चीजें हैं उनमें से जो जिस चीज पर हाथ रख दे वो उसकी। कहा वो आई और आकर बादशाह के सर पर हाथ रख दिया। बादशाह ने कहा ये क्या, हुजूर आप भी तो दरबार में मौजूद हैं, मुझे न हीरा चाहिए न मोती चाहिए न सोना चाहिए न चांदी चाहिए, मैंने तो आपके सर पर हाथ रख दिया। अब सोचो जब उसका बादशाह हो गया तो सब कुछ तो उसका हो गया ना, पूरा खजाना उसका हो गया, पूरा मुल्क उसका हो गया, तो क्या मांगना है रमजान में हमें, अल्लाह से अल्लाह को मांगना है। ये जो हिदायत है ना, ये हिदायत अल्लाह से अल्लाह को मांगने का रास्ता है। जिसको हिदायत मिल गई बस फिर वो अल्लाह का दोस्त बन गया, अल्लाह उसके हो गए। अल्लाहु वलीयुल्लदीना आमनु, अल्लाह ने फरमाया अल्लाह ईमान वालों के दोस्त हैं, कहीं फरमाया वल्लाहु वलीयुल मुमिनीन, कितनी इज्जत अफजाई की है अल्लाह ताला ने, यूं नहीं कहा ईमान वाले मेरे दोस्त हैं, यूं नहीं फरमाया ईमान वाले मेरे दोस्त हैं, फरमा रहे मैं ईमान वालों का दोस्त हूं। बे इंतहा इज्जत अफजाई है, बे इंतहा कदरदानी है। तो मांगना भी सिखाया, मांगने का तरीका भी सिखाया, मांगने का सलीका भी सिखाया, क्या मांगना चाहिए वो भी सिखाया, और मांगते ही फौरन दुआ कबूल करके दे भी दिया, ले लो ये है तुम्हारी दुआ का जवाब, ये कुरान है। मुत्तकी बनो और कुरान पर अमल करो, फिर कुरान से हिदायत पाओ। सबसे पहली बात जो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई, जिसका यकीन हर मोमिन के दिल में होना चाहिए, वो ये है कि अल्लाह की जात यकता है, अल्लाह की जात अकेली है, अल्लाह की जात बेऐब है, अल्लाह की जात बेनिहायत है, अल्लाह की जात बेहद और बेहिसाब है, अल्लाह की जात में कोई कमी नहीं, हर मखलूक की हर सिफत के अंदर कमी है, हर मखलूक की हर सिफत महदूद है, महदूद होना खुद एक कमी है, महदूद होना खुद एक नफ्स है। हम देखते हैं, अव्वल तो देखने की सिफत हमें खुद से नहीं मिली, किसी ने दी है, अल्लाह ने हमें दी है ना, फिर हमारा देखना भी महदूद है। एक हद तक हम देख सकते हैं, उसके बाद की चीजें नजर नहीं आती। एक वक्त में एक तरफ देख सकते हैं, सामने देख रहे हैं तो पीछे नहीं देख सकते, दाईं तरफ देख रहे हैं तो बाईं तरफ नहीं देख सकते, बाईं तरफ देख रहे हैं तो दाहिनी तरफ नहीं देख सकते, ऊपर देख रहे हैं तो नीचे नहीं देख सकते, नीचे देख रहे हैं तो ऊपर नहीं देख सकते। तो पहला ऐब तो यह है कि हमारी यह सिफत उधार की है, देने वाले ने दिए जब चाहे वापस ले लो,
दूसरा ऐब यह है कि यह ताकत बहुत महदूद है, कमियत के एतबार से भी महदूद है, यानी मकदार के एतबार से हर चीज को नहीं देख सकती, हर फासले तक नहीं देख सकती। कैफियत के एतबार से भी महदूद है, हर जहत को एक साथ नहीं देख सकती। अल्लाह हर चीज को हर वक्त एक साथ देखते हैं, कोई चीज अल्लाह की नजर से छुप नहीं सकती। हम सुनते हैं, कई आवाजों को एक साथ नहीं सुन सकते। अगर किसी से बात कर रहे हैं कॉल पर, दूसरी कॉल आ जाए तो कहना पड़ता थोड़ी देर रुक जाइए, अभी जरा मैं इससे बात कर लूं फिर आपसे बात करता। अल्लाह सारी दुनिया की आवाजों को एक साथ सुनते हैं, सारी दुनिया के लोग मिल करके एक साथ अल्लाह से मांगना शुरू करें, अल्लाह सबकी सुनते हैं, सबको देते हैं। अल्लाह अपनी हर सिफत में कामिल है, मखलूक अपनी हर सिफत में नाकिस। अल्लाह की हर सिफत अपनी जाती, मखलूक की हर सिफत अल्लाह की दी हुई। तो फिर तारीफ का हकदार कौन हुआ? अल्लाह ही हुआ। मखलूक की क्या हैसियत है कि उसकी तारीफ? तारीफ तो कमाल की होती है ना। आपने ये मस्जिद का खंबा देखा, ओहो कितना शानदार पत्थर है जो लगाया गया, तो ये पत्थर की तारीफ है या पत्थर को बनाने वाले की तारीफ है? कितनी उम्दा पॉलिश है, तो ये पॉलिश की तारीफ है या पॉलिश करने वाले की तारीफ है? पॉलिश खुद ब खुद तो नहीं हो गई ना, किसी के करने से हुई। और वो पॉलिश करने वाला कहां से सीख कर आया पॉलिश करना? किसी ने सिखाया उसको? किसी ने पैदा किया? आदमी सोचे न सोचे, समझे न समझे, तारीफ सिर्फ अल्लाह की है और किसी की तारीफ हो सकती ही नहीं है। समझे बगैर भी इंसान अल्लाह की तारीफ करता है। आपने एक निहायत खूबसूरत परिंदे को देखा, एक शख्स ने देखा, सोचा भी नहीं उसने कि मैं अल्लाह की तारीफ कर रहा हूं, लेकिन जब उसने कहा कितना खूबसूरत परिंदा, ये खूबसूरत परिंदा खुद ब खुद तो नहीं पैदा हो गया ना, ये तारीफ तो उसके पैदा करने वाले की, ये उसके बनाने वाले की, और बनाने वाला अल्लाह है। हर तारीफ अल्लाह की होती है। और इंसान को समझ बूझ कर भी अल्लाह ही की तारीफ करनी चाहिए, इसलिए कि सब कुछ देने वाले अल्लाह, सबको पैदा करने वाले अल्लाह, सबको संभालने वाले अल्लाह, सबकी जरूरतें पूरी करने वाले अल्लाह, अल्लाह के सिवा न कोई पैदा करने वाला न कोई जरूरत पूरी करने वाला, अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अल्लाह सिर्फ हमारे तुम्हारे रब नहीं है, अल्लाह जमीन और आसमान के भी रब है, अल्लाह पहाड़ों और समंदरों के रब हैं, अल्लाह हवाओं और दरियाओं के भी रब हैं, अल्लाह बादलों के भी रब हैं, अल्लाह चांद और सूरज के भी रब हैं, अल्लाह जिंदा मखलूक के भी रब हैं, जो मखलूक जिंदा नहीं है उसके भी रब हैं, अल्लाह हर चीज के रब हैं, अल्लाह आलमीन के रब हैं, रब्बुल आलमीन है। इसलिए अल्लाह के सिवा किसी की तारीफ नहीं होनी चाहिए, और तारीफ की इंतहा है इबादत, इसलिए अल्लाह के सिवा कोई इबादत का हकदार नहीं है। अल्लाह की मेहरबानियों की कोई हद नहीं। जब अल्लाह ने अपनी मेहरबानी का तज़किरा किया तो दो लफ्ज इस्तेमाल किए, अर्रहमान और अर्रहीम। इसलिए कि मेहरबानी जो है रहमत, इसकी दो जहतें, एक है रहमत का उमूम और एक है रहमत की तकमील, एक है रहमत आम्मा और एक है रहमत कामिला। खाना दिया अल्लाह ने, ये भी अल्लाह की रहमत है। पानी दिया अल्लाह ने, ये भी अल्लाह की रहमत है। जिंदगी दी अल्लाह ने, ये भी अल्लाह की रहमत है।
देखने की ताकत दी, सुनने की ताकत दी, इल्म दिया, सामान दिया, घर दिया, बाल बच्चे दिए, घर बनाने का सामान दिया। सोचते रहिए आप पूरी जिंदगी में जो कुछ भी सब अल्लाह ही ने दिया ना, सब अल्लाह की रहमत। और दुनिया में अल्लाह ताला सबको देते हैं, हुक्म देते हैं इंसानों को मेरे सिवा किसी की इबादत न करना, लेकिन शर्त नहीं लगाते अगर मेरे सिवा किसी की इबादत की तो खाना बंद कर दूंगा। जैसे मदरसे वाले खाना बंद कर देते हैं, कहना नहीं माना तो खाना बंद। अल्लाह नहीं खाना बंद करते, किसी काफिर का खाना नहीं बंद करते, किसी मुशरिक का खाना नहीं बंद करते अल्लाह, किसी का पानी नहीं बंद करते, किसी की सांस नहीं बंद करते, किसी के लिए हवा नहीं बंद करते। ये है रहमत आम्मा, आम है अल्लाह की रहमत सबके लिए। लेकिन इस दुनिया में अल्लाह की रहमत आम है, ताम नहीं है। थोड़ा सा हिस्सा दिया अल्लाह ने रहमत का, जिंदगी दी है लेकिन मौत पर खत्म हो जाती है। सबको दी है जिंदगी अल्लाह ने, इंसानों को भी दी, जानवरों को भी दी, परिंदों को भी दी, मानने वालों को भी दी, न मानने वालों को भी दी। ये रहमत का उमूम, रहमत आम है लेकिन ताम नहीं है किसी की भी, सबकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। औलादें अल्लाह ने अता फरमाई, मोमिनों को भी औलादें दी, काफिरों को भी औलादें दी, रहमत आम है लेकिन ताम नहीं है, सबकी औलादें खत्म हो जाएंगी, खुद भी खत्म हो जाएंगे, औलादें भी खत्म हो जाएंगी। घर दिए अल्लाह ने सबको दिए, बल्कि बसा औकात काफिरों को ज्यादा अच्छे दिए। अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया अगर इसका खतरा ना होता कि लोग बिगड़ जाएंगे, मायूस हो जाएंगे, तो मैं तो न मानने वालों को सोने चांदी के घर दे देता। ले लो, कोई हैसियत नहीं है दुनिया के साजो सामान की मेरी नजर में, लेकिन मुझे खतरा है कि मेरे जो ईमान वाले बंदे हैं कहीं वो फिसल ना जाए बेचारे मायूस होकर, इसलिए मैंने नहीं दिया इतना। तो रहमत आम है अल्लाह की, अल्लाह ने सबको दिया, सामान दिया, जमीन दी, जायदाद दिया, घर दिया, मकान दिया, गाड़ियां दिया, लेकिन न किसी का घर रहने वाला, न किसी की गाड़ी रहने वाली, न किसी की जमीन रहने वाली, न किसी की जायदाद रहने वाली, सब कुछ खत्म हो जाए। कैसे कैसे फल अल्लाह ने पैदा किए, और फल सबके लिए पैदा किए, मानने वालों के लिए भी, न मानने वालों के लिए। ये रहमत भी आम है लेकिन हर फल कुछ दिनों के बाद खत्म हो जाता है, सीजन खत्म हो जाता है। आम का सीजन आया, कुछ दिनों के बाद गायब हो जाएगा। अंगूर का सीजन आएगा, कुछ दिनों के बाद खत्म हो जाएगा। एक एक फल का सीजन आता है, कुछ दिनों के बाद खत्म हो जाता है। दुनिया में अल्लाह की रहमत आम है, ताम नहीं है। ये भी अल्लाह की एक शान है। आखरत में अल्लाह की नेमत ताम होगी, आम नहीं होगी। वहां काफिर को कुछ नहीं मिलेगा, वहां न मानने वाले को कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ मानने वाले को मिलेगा। और मानने वाले को जो कुछ मिलेगा वो ताम होगा। जिंदगी मिलेगी, मौत कभी नहीं आएगी। सेहत मिलेगी, बीमारी कभी नहीं आएगी। खाना पीना मिलेगा, कभी खत्म नहीं होगा। ला मक्तूअतिन वला ममनूअ, अल्लाह ने जन्नत के फलों का तज़किरा फरमाया, न कभी उनका सीजन खत्म होगा, न उन पर कभी कोई पाबंदी लगेगी। ऐसी जवानी होगी जिसके बाद कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, ऐसी खूबसूरती आएगी जो कभी ढलेगी नहीं, कभी खत्म नहीं होगी। दुनिया में बड़ा से बड़ा हसीन और खूबसूरत अगर लंबी उम्र मिल गई तो एक वक्त आता है कि झुर्रियां पड़ जाती हैं। बड़ा से बड़ा पहलवान और ताकतवर एक वक्त आता है उठने बैठने के काबिल नहीं रह जाता। लेकिन आखिरत में ऐसा नहीं होगा। दुनिया में अल्लाह की रहमत आम है, ताम नहीं है। आखिरत में अल्लाह की रहमत ताम होगी, आम नहीं होगी। इन दो अलग अलग बातों को बतलाने के लिए अल्लाह ने दो लफ्ज इस्तेमाल किया, रहमान और रहीम। बहुत समझदार थे हमारे अकाबिर जिन्होंने उर्दू में इन दोनों का तर्जमा इस तरह किया, वो बहुत रहम करने वाला है, निहायत मेहरबान है। बहुत रहम करने वाला है, ये उमूम की तरफ इशारा है। निहायत मेहरबान है, ये ताम होने की तरफ इशारा है। ये तो सिर्फ अल्लाह ही है ना, इसलिए अल्लाह ही की इबादत होनी चाहिए, अल्लाह ही की बंदगी होनी चाहिए। फिर दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसानों को ढील दी हुई है, क्योंकि इंसान हालत इम्तिहान में पैदा हुए हैं, इसलिए दुनिया में अल्लाह ताला ने ढील दी हुई है। कहना मानो अच्छी बात है, नहीं मानो फौरन पकड़ नहीं होती। ऐसा नहीं होता अभी नाफरमानी की अभी थप्पड़ पड़ गया, अभी नाफरमानी की अभी सजा मिल गई, ऐसा नहीं होता। इसी से नाफरमानों को धोखा होता है,
وہ اللہ کے انتظار کو، اللہ کے حلم کو اللہ کا ضعف اور کمزوری سمجھ لیتے ہیں. اللہ حلیم ہیں، صبور ہیں، انتظار فرماتے ہیں، برداشت کرتے ہیں، موقع دیتے ہیں، صبح کا بھولا شام میں واپس آ جائے، شام میں کا بھولا صبح واپس آ جائے، شاید میرا بندہ توبہ کر لے، رجوع کر لے میری طرف، واپس آ جائے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ انتظار فرماتے ہیں. اور بندہ شیطان کے دھوکے میں آ کر یوں سمجھتا ہے اللہ کمزور ہیں، اگر سزا دینے کی طاقت ہوتی تو اتنے دن سے میں نافرمانی کر رہا ہوں، مجھے سزا کیوں نہیں دی. قیامت کے دن یہ ڈھیل نہیں ہوگی. قیامت کے دن اللہ دکھائیں گے کہ اللہ کس طرح ہر چیز کے مالک ہیں، کس طرح با اختیار ہیں اللہ تعالیٰ. دنیا میں بھی اللہ ہی ہر چیز کے مالک ہیں. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان و زمین میں اللہ ہی کی بڑائی چلتی ہے. لیکن یہ اللہ کا بنایا ہوا اپنا نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو ڈھیل دی ہوئی ہے، آخرت میں اللہ تعالیٰ سارے اختیارات اپنے ہاتھ میں لیں گے. اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا لمن الملک اليوم، آج کس کا حکم چلتا ہے، آج کون مالک ہے. کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ جواب دے سکے، اللہ ہی کی طرف سے دوسرا اعلان ہوگا للہ الواحد القہار، آج ساری ملکیت اللہ کے ہاتھ میں ہے جو اکیلا ہے اور بہت بہت غصے والا ہے، بہت طاقتور ہے، بہت پاورفل ہے. تو دنیا میں انسانوں کو دھوکہ نہ ہو، دنیا کے حالات دیکھ کر کے، اللہ کے حلم کو دیکھ کر، اللہ کے صبر کو دیکھ کر، اللہ کی برداشت کو دیکھ کر، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو جو ڈھیل دی ہے اس کو دیکھ کر. اس لیے اللہ تعالیٰ نے بتایا دیکھو آخرت کے مالک اللہ ہیں، اللہ کے بعد تم سب کو جانا ہے اور اس سے بچ نہیں سکتا کوئی. کوئی بچ سکتا ہے مرنے سے؟ کوئی بچ سکتا ہے اللہ کے بعد جانے سے؟ جس طرح ہر ایک کو اللہ نے پیدا کیا ہے، کوئی چاہتا نہ چاہتا، مانے نہ مانے، لیکن کوئی بھی آسمان سے ٹپکا نہیں ہے، کوئی زمین سے اگا نہیں ہے، سب کو اللہ نے پیدا کیا ہے نا. اسی طرح کوئی مانے یا نہ مانے، کوئی اقرار کرے یا نہ کرے، سب کو موت آنی ہے اور سب کو اللہ کے پاس جانا ہے، اور وہاں اللہ حساب لیں گے، اللہ تنہا مالک ہوں گے. وہاں کوئی نہیں ہوگا جو کسی کو بائی پاس جنت میں لے کر چلا جائے. اللہ کی نافرمانی کر کے کسی راستے سے کوئی جنت میں نہیں جا سکتا. یہ ہو سکتا ہے مجھے کیا ضرورت ہے اللہ کا کہنا ماننے کی، میں تو فلاں پیر صاحب سے بیعت ہوں، میں تو فلاں کا مرید ہوں، میں تو فلاں اللہ والے کی اولاد ہوں. یہ سب کچھ اچھا ہے اگر تم نے اللہ کو منایا ہے تو، اور اگر تم نے اللہ کو منایا نہیں ہے، اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر کسی کی سفارش کرنے کی ہمت نہیں ہوگی. کوئی اپنی مرضی سے کوئی سفارش نہیں کر سکتا، کوئی شفاعت نہیں کر سکتا، کوئی اپنی مرضی سے کسی کو لے کر جنت میں نہیں جا سکتا. اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی میں صاف صاف ارشاد فرمایا من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کس کی ہمت ہے کہ اللہ کی اجازت کے بغیر اللہ کے پاس کسی کی سفارش کر لے. میں یہ نہیں کہہ رہا کوئی سفارش نہیں کرے گا، کرے گا سفارش، لیکن جب تک اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ملے گی اس وقت تک کوئی سفارش نہیں کر سکتا. اب آپ کہیں چلو ٹھیک ہے، انبیاء کرام کو تو اجازت ملے گی، اولیاء اعظام کو تو اجازت ملے گی، بہت سے فرشتوں کو اجازت ملے گی، اللہ کے نیک بندوں کو اجازت ملے گی، اور ہمارے خاندان میں فلاں حافظ صاحب ہیں، فلاں عالم صاحب ہیں، ان کو تو اجازت ملے گی، تب تو وہ لے کر چلے جائیں گے، اجازت ملنے کے بعد تو چلے جائیں گے. اللہ نے فرمایا ہاں جب اجازت مل جائے گی تو پھر ان کو اس کی بھی اجازت لینی ہوگی کہ اللہ کس کی سفارش کریں اور کس کی نہیں کر سکتے. جن کے لیے اجازت ہوگی انہیں کی سفارش کر سکتے ہیں. وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، جن کو سفارش کرنے کی اجازت ملے گی وہ انہیں کی سفارش کریں گے جن کے لیے سفارش کی اجازت ہوگی. جن کی سفارش اللہ کو ناپسند ہوگی وہ ان کی سفارش نہیں کر سکتے، اور سفارش کرتے وقت بھی وہ اللہ کے خوف سے کانپ رہے ہوں گے.
तो फिर अल्लाह को राजी किए बगैर कोई काम बनने वाला नहीं है, शिर्क करके कोई काम बनने वाला नहीं है, अल्लाह के से का बागी बन करके कोई काम बनने वाला नहीं है, सब कुछ अल्लाह के हाथ में है और हमें अल्लाह के पास जाना है। इसलिए हमें अल्लाह का नेक बंदा बन जाना चाहिए, चाहे हम जितनी कोशिश करें, जितना मेयार है जैसा बनना चाहिए ऐसे तो बन नहीं पाएंगे। सिफारिश इसीलिए तो होगी कि बंदे ने कोशिश पूरी की लेकिन जितना बनना चाहिए था नहीं बन सका, तो अल्लाह मौका देंगे अपने नेक व मकबूल बंदों को, चलो अब जो कमी रह गई है वो उनकी सिफारिश से पूरी कर दी जाएगी। अब ये सिफारिश करेंगे, अल्लाह कहेंगे हाँ ये मेरा बंदा नेक तो बनना चाहता था, मुझे मनाना तो चाहता था, मुझे राजी करना चाहता था, लेकिन वाकई बेचारा कमज़ोर था, कर नहीं सका, चलो ठीक है तुम अपने साथ लेकर चले जाओ। ये है सिफारिश। फिर अल्लाह ताला ने सलीका सिखाया कि देखो इतना मान लेने के बाद अब इसका इकरार करो कि अल्लाह हम सिर्फ आपके बंदे हैं, सिर्फ इय्याका नअबुद, अल्लाह आपके सिवा हम किसी की बंदगी नहीं करते और आपके सिवा हम किसी से मदद भी नहीं मांगते। मदद मांगने की दो किस्में हैं, बंदगी तो अल्लाह के सिवा की नहीं जा सकती, मदद मांगने की दो किस्में, एक है असबाब के दायरे में मदद मांगना, उसके बगैर तो किसी की जिंदगी नहीं गुजर सकती। आप किसी दुकान पर जाते हैं, पैसे निकाल कर देते हैं दुकानदार को, ये पैसे ले लीजिए, मुझे 2 किलो आम दे दीजिए, 5 किलो आम दे दीजिए, तो आप मांग रहे हैं ना उससे, दे दीजिए, यही तो मदद मांगना है, वो उठा करके देता है। रास्ते में जा रहे हैं, गाड़ी रुकवाते हैं, भाई रुक जाओ मुझे फला जगह छोड़ दो, यही तो मदद मांगना। ये टैक्सी में बैठना, ये सवारियों में बैठना, ये बस में बैठना, ये हवाई जहाज में बैठना, ये सामान खरीदना, ये डॉक्टर के पास जाना, उसको जाकर दिखाना, उससे दवा लेना, जो कुछ भी करते हैं, कोई केस है तो वकील के पास जाना, मदद मांगे बगैर जिंदगी नहीं गुजर सकती। लेकिन ये असबाब के अंदर मदद मांगना है, ये अल्लाह का बनाया हुआ निजाम है। मा फौकल असबाब, अल्लाह के सिवा किसी से मदद नहीं मांगी जा सकती। अल्लाह ताला ने जो काम असबाब के दायरे में रखा उससे हटकर, औलाद नहीं है। अब एक तरीका तो ये, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर साहब जरा चेक कीजिए औलाद क्यों नहीं हो रही, डॉक्टर ने कहा अच्छी बात है, फला फला टेस्ट लिख रहा हूं करा करके लेके आओ, ये तो मदद मांगना है ना। अब उसके बाद डॉक्टर ने कहा आपके अंदर फला कमी है, जी डॉक्टर साहब फिर मुझे क्या करना चाहिए, आप फला फला गोली लीजिए, और एक इससे हट करके मांगना, डॉक्टर साहब बहुत दिन हो गए शादी हो गई मुझे औलाद दे दो, तो डॉक्टर का बाप भी औलाद दे सकता है। ये मदद सिर्फ अल्लाह से मांगी जा सकती है। ये मदद अगर किसी और से मांगी, किसी वली से मांगी, किसी नबी से मांगी, किसी से भी मांगी, इंसान मुशरिक हो गया। इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरका बिही वयग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। औलाद देना सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, ना कोई नबी दे सकता है, ना कोई वली दे सकता है, ना कोई कब्र वाला दे सकता है, ना कोई जिंदा दे सकता है। रोजी देना सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, सेहत देना सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। आपका बच्चा पढ़ने में कमजोर है, आप उसके टीचर के पास गए, ये बहुत कमजोर है जरा सा आप कुछ तआवुन करें, उनका ठीक है मेरे पास भेज दिया करो मैं इसको तैयारी कराऊंगा, तो मदद ही मांग रहे हैं ना। इस मदद के मांगने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अब वो पेपर करके आ गया, अब उसके अच्छे नंबर आ जाएं, अब किसी से जा करके ये कहना आप दुआ कर दीजिए कि मेरा बच्चा पास हो जाए, ये तो ये है मैं भी अल्लाह से मदद मांग रहा हूं, आप भी मेरे लिए अल्लाह से मदद मांगिए, दुआ कराने की यही माना है ना, मैं भी अल्लाह से मांग रहा हूं आप भी मेरे लिए अल्लाह से मांगिए, तो वाकई अल्लाह ही से मांगना चाहिए, और कोई जाकर के साहब आप पास कर दीजिए उसको, और ख्याल ये है कि बस ये चाह लेंगे तो वह पास हो जाएगा, ये शिर्क है। बेएतदाली होती है इस मसले में, बाद लोग बेचारे समझते हैं किसी से कुछ भी मांगना चिरके,
तो फिर वो खुद भी उस शिर्क से नहीं बच पाते। और बाद लोग ये समझते हैं कि जब मांग नहीं है तो जिससे जो चाहो मांगो, सब जायज है, वो भी बेचारे शिर्क से नहीं बच पाते। अल्लाह ताला हमें एतदाल नसीब फरमाए। दायरे असबाब में मदद मांगने में कोई हर्ज नहीं है, वो अल्लाह का बनाया हुआ निजाम है। मा फौकल असबाब, मदद अल्लाह के सिवा किसी से नहीं मांगी जा सकती। अल्लाह के सिवा कोई हाजत रवा नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई गरीब नवाज नहीं है। अल्लाह ही सबको देने वाले हैं, अल्लाह ही नवाजने वाले। अगर किसी को गरीब नवाज समझा जाए दायरे असबाब के अंदर, जफना आदमी है माशाल्लाह, बड़ा ख्याल करता है, अल्लाह की दी हुई नेमतों को चुपके चुपके जाके तकसीम करता है, कोई अर्ज नहीं। किसी को मुश्किल कुशा समझा जाए दायरे असबाब के अंदर, ऐसा वो तो बहुत माहिर वकील हैं, उनके पास जाओ वो बहुत अच्छे मशवरे देते हैं, मुश्किलात को दूर कर देते हैं, तो कोई हर्ज नहीं है। तो कहने वाले के अकीदे का मसला है, वो क्या समझ कर कह रहा है। अगर सही समझ कर कह रहा है तो कोई हर्ज नहीं है, गलत समझ कर कह रहा है तो फिर शिर्क हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने सलीका सिखाया, इसका एतराफ करो कि अल्लाह हम आपके सिवा किसी की बंदगी नहीं करते, और इसका एतराफ करो कि अल्लाह आपके सिवा हम किसी से मदद नहीं मांगते। तो अल्लाह ने कहा हाँ, अब तुम इस काबिल हो गए कि हमसे मांगो। मांगो क्या मांगते हो, ये भी सिखा दिया। ऐसे मौके पे क्या मांगना चाहिए, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला दीजिए। अब ये सिरात मुस्तकीम कोई हवा नहीं है, सिरात मुस्तकीम कोई ख्याली चीज नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम सीधे रास्ते पर चलना चाहते हो ना, तो तुमको हम बतलाए देते हैं कौन सा है सीधा रास्ता। सिरातल्लज़ीना अन'अमता अलैहिम, अल्लाह उन लोगों का रास्ता जिन पर आपका इनाम हुआ। चलने वालों को पहचान कर चलना आसान है। जैसे आपको किसी जगह जाना है, बेंगलोर के एक महल्ले से दूसरे महल्ले जाना है, अब एक आदमी कहे आप सीधे जाइए, फिर दाईं तरफ मुड़ जाइएगा, फिर बाईं तरफ मुड़ जाइएगा, फिर थोड़ा सा आगे चले जाइएगा, फिर थोड़ा सा पीछे चले जाइएगा, फिर इधर घूमिएगा, फिर इधर घूमिएगा, तो इंशाल्लाह यहीं खड़े खड़े आप घूम जाएंगे। और एक तरीका यह है, वो ये कहे मैं गाड़ी लेकर आगे आगे चल रहा हूं, मेरे पीछे पीछे आ जाइए, अब कुछ बतलाने की जरूरत नहीं किधर घूमेगा, उसको देखते जाइए और चलते जाइए। अल्लाह ने फरमाया मेरे बंदे तूने मुझसे सीधा रास्ता मांगा, मुश्किल है, शैतान है, डाकू जो तुझे भटकाने के लिए तेरा दुश्मन है साथ लगा हुआ है, मैं तुझे कुछ आगे आगे चलने वालों का पता बता देता हूं, उनको पहचान ले, उनके पीछे पीछे चला जा, सीधा रास्ता मिल जाएगा, मंजिल पर पहुंच जाएगा। वो कौन लोग हैं जिनके पीछे चलना है, फरमाया उनको पहचानो, वो लोग हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, मुतय्यन रास्ता बताया। वो कौन लोग हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, वो अल्लाह के बंदे। एक दूसरी जगह अल्लाह ने फरमाया वमन युति अल्लाह व रसूल, जो अल्लाह और उसके रसूल का कहना मानेंगे, फउलाइका मअल्लदीना अनअमल्लाहु अलैहिम, वो कयामत के दिन उन लोगों के साथ उठाए जाएंगे जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ। कौन लोग हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन, वो अंबिया किराम हैं, वो सिद्दीकीन हैं, वो शुहदा हैं, वो सालिहीन हैं। यानी अगर तुम्हें सीधा रास्ता चाहिए तो इनके पीछे चलो। नबी तो अब कोई आने वाला नहीं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, अना खातमुन नबीयीन अला नबिय्या बादी, और हुजूर तो अब इस दुनिया में मौजूद नहीं है। क्या आदमी हुजूर से जाकर के पूछे ये बतला दीजिए ये कैसे करना है, ये काम कैसे करना है, इससे कैसे बचना है। और सिद्दीक बनते हैं नबी की सोबत से, जब नबी नहीं है तो सिद्दीक कहां से होंगे, सहाबा भी नहीं है अभी जमाने। और शोहदा भी बहुत ज्यादा तो नहीं होते, और कौन शहीद होगा वो तो उसके शहीद होने के बाद पता चलेगा ना, अभी उसकी जिंदगी में कैसे पता चले कौन शहीद है। तो कौन बचा जिसके पीछे चल करके सिराते मुस्तकीम मिलेगा, एक ही तबका बचा ना, अस्सालिहीन अल्लाह वाले। अल्लाह फरमाते हैं तुम्हें सीधा रास्ता चाहिए, अल्लाह वालों को तलाश करो, अल्लाह के नेक बंदों को तलाश करो और उनके पीछे चलो। लोग कहते हैं हम शख्सियत परस्ती नहीं करते, शख्सियत परस्ती बुरी चीज है,
शख्सियत का इत्तिबा तो लाजिम है, शख्सियत की तकलीद तो जरूरी है, शख्सियत के पीछे चलना तो जरूरी है, उसके बगैर तो सीधा रास्ता मिल ही नहीं सकता। नबी मौजूद नहीं है, सिद्दीक मौजूद नहीं है, जो शहीद हो चुके अब हम उनसे गुफ्तगू नहीं कर सकते, जो शहीद होने वाले हैं हमें अभी उनके बारे में कुछ मालूम नहीं है। तो बचा कौन? अस्सालिहीन। यही तो मांगा ना अल्लाह से, कमाल है। अल्लाह से मांगते भी हैं कि अल्लाह उन लोगों के रास्ते पर चला दीजिए जिन पर आपका इनाम हुआ, और उनके रास्ते पर चलना भी नहीं चाहते। ये तो दोरुखापन हो गया, ये तो मुनाफकत हो गई। अल्लाह मुनाफकत से हमारी हिफाजत फरमाए। और दूसरी बात अल्लाह ने बतलाई, देखो कुछ लोग ऐसे हैं जो हिदायत के दावेदार हैं, जो दीन के दावेदार हैं, लेकिन उन्होंने अंबिया सिद्दीकीन शुहदा और सालिहीन का रास्ता छोड़ा तो वो हिदायत से भटक गए, गुमराह हो गए। वो दो किस्म के लोग हैं, कुछ लोग वो हैं जिन्होंने जानबूझकर जिद और हठधर्मी में छोड़ा, और कुछ लोग वो हैं जो बेचारे धोखे में आ गए और वो किसी ने उनको भटका दिया लेकिन वो भटक गए और उनसे रास्ता छूट गया। जिन्होंने जानबूझकर जिद और हठधर्मी में छोड़ा वो यहूदी हैं, उनके रास्ते से भी बचने की अल्लाह से दुआ मांगो। और जिनको गुमराह कर दिया गया, जो गलत फहमी में भटक गए, वो नसारा हैं। और ये दो मिजाज हैं, सिर्फ यहूदी और नसारा नहीं, ये दो मिजाज हैं। एक यहूदियत का मिजाज है, एक नसरानियत का मिजाज है। हर गुमराह या तो जानबूझकर हठधर्मी की वजह से गुमराह होता है, या बेचारा गलत फहमी में मुबतला हो जाता है, कोई उसे भटका देता है, उसके पास इल्म नहीं होता, वो उस पर एतमाद कर लेता है, उसकी बात मान लेता है। अल्लाह ने कहा बहरहाल गुमराही गुमराही है, दोनों से तुम्हें बचना पड़ेगा, तुम्हें मेरे नेक और मकबूल बंदों के रास्ते पर चलना पड़ेगा। लेकिन जो जान बोझकर हठधर्मी करते हैं उनकी गुमराही ज्यादा सख्त है, इसलिए उनका तज़किरा पहले हुआ। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाइए, सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, उनके रास्ते पर चलाइए जिन पर आपने इनाम फरमाया, अल्लाह उनके रास्ते से बचा दीजिए। जिन पर आपका गजब हुआ, जिनसे आप सख्त नाराज हो गए, और अल्लाह उनसे भी बचा दीजिए जो भटक गए। कितनी मुकम्मल दुआ है अल्लाह ने सिखाई। और फिर इस दुआ का जवाब कुरान पाक है, अल्लाह हमें दुआ भी सिखा दे, दुआ मांगने का सलीका भी सिखा दे, अल्लाह हमें मकबूल दुआएं नसीब फरमा दे। आज रमज़ान की पहली रात है, आज से हम नियत कर लें इंशाअल्लाह। और अल्लाह ने शर्त लगा दी, दुआ उस वक्त कबूल होगी जब तुम मुत्तकी बनोगे। इसीलिए हमारे बुजुर्गों ने फरमाया कि देखो रमज़ान में अमूमन इबादतों का एहतमाम तो खूब होता है, लेकिन असल जो एहतमाम करने की चीज़ है उसकी तरफ तवज्जो कम होती है। हम ये कोशिश करें और इसकी नियत करें इंशाअल्लाह कि हम पूरा रमज़ान तक्वे के साथ गुजारेंगे, पूरे रमज़ान में कोई एक भी गुनाह नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। ना ज़बान का गुनाह, ना नज़र का गुनाह, ना ख्यालात का गुनाह, ना मामलात का गुनाह, पूरे रमज़ान में कोई एक भी गुनाह नहीं करेंगे। और फिर पूरे रमज़ान में गुनाह से बचकर ज़िंदगी की मशक करेंगे, और बकिया पूरी ज़िंदगी वैसे ही गुजारेंगे इंशाअल्लाह। फिर अल्लाह हिदायत देंगे, फिर अल्लाह मुस्तजाब दावात बनाएंगे, फिर छोटा अमल भी अल्लाह के यहाँ बहुत कीमती हो जाएगा, बहुत वज़नी हो जाएगा। और अगर जिंदगी में तकवा नहीं है तो इंसान को इल्म मिल जाएगा, हिदायत नहीं मिलेगी। और अगर जिंदगी में तकवा नहीं है तो बज़ाहिर वो नेक काम कर लेगा लेकिन अल्लाह के यहाँ कबूल ही नहीं होगा। और अगर कबूल ही नहीं हुआ तो नेक काम किस काम का? अल्लाह ताला ने बाद लोगों का तज़किरा किया, फरमाया फला नुकीम लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, हम क़यामत के दिन उनके अमाल को कोई वजन नहीं देंगे। बाद लोगों का तज़किरा किया अल्लाह ताला ने, इरशाद फरमाया कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अक्सरीन अमाला, आपको हम बतला दें कौन लोग हैं जो कयामत के दिन बड़े घाटे में होंगे, जिनके अमाल की कोई कीमत नहीं होगी। अल्लज़ीना वल्ला सअयुहुम फिल हयाति दुनिया वहुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनअ, जिनकी दुनिया की मेहनतें जाये हो जाएंगी और वो ये समझते रहेंगे कि हम बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने शर्त लगा दी, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, इस किताब में तो कोई शुबा नहीं, ये किताब तो हक है, हिदायत है, लेकिन हिदायत पाता कौन है?
हुदल्लिल मुत्तकीन, हिदायत मिलती है मुत्तकियों को। तो अल्लाह से हिदायत मांगी सूरह फातिहा में, अल्लाह कह रहे हैं मुत्तकी बन जाओ। आज पहली रात है रमज़ान की, हम नियत कर लें इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी तकवे की गुजारेंगे, अपनी जिंदगी को इंशाअल्लाह 100% गुनाहों से खाली करेंगे। अल्लाह ये नेमत मुझे भी अता फरमा दे, आपको भी अता फरमा दे। अल्लाह मुझे आपको सबको अपने दर का पुजारी बना करके रखे, अपने दर का भिखारी बना करके रखे, और अल्लाह उठे हुए हाथों की हमेशा लाज रखे, अल्लाह उठे हुए हाथों को कभी रद्द ना फरमाए। दुआ फरमा लें, सुभान रब्बिल अली अल वहाब, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين। परवरदिगार आलम हम भी आपके दर के मंगते, हमारे माँ बाप भी आपके दर के मंगते। अल्लाह हम तो आपके पुश्तीनी गुलाम हैं। अल्लाह अल्लाह ये रमजान की पहली रात है, अल्लाह हम सबको मुत्तकी बना दीजिए, अल्लाह हम सबको अपना बना दीजिए। अल्लाह इस रमजान की रहमतें बरकतें अता फरमाइए, हम सबकी मगफरत फरमा दीजिए। अल्लाह हमें अपना बना लीजिए, आप हमारे बन जाइए। अल्लाह सारे दुख दर्द को दूर फरमाइए, अल्लाह नेकियों की तौफीक अता फरमाइए, गुनाहों से पाक व साफ जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाइए। अल्लाह मकबूल रोजे नसीब फरमाइए, मकबूल इबादतें नसीब फरमाइए, मकबूल नमाजें नसीब फरमाइए, मकबूल जिक्र तिलावत नसीब फरमाइए, मकबूल तरावीह नसीब फरमाइए। अल्लाह खैर मुकद्दर फरमाइए, हर शर व फितने से हिफाजत फरमाइए। अल्लाह हमें आफियत के साथ बार बार रमजान जैसी नेमतें अता फरमाइए, और अल्लाह जो आपको प्यारे हो चुके उन सबकी मगफरत फरमा दीजिए। अल्लाह आपने जिनकी मगफरत फरमा दी उनको अपने कुर्ब के आला दर्जात नसीब फरमाइए। अल्लाह हमारी जिंदगियों में, हमारी सेहत में, हमारे इल्म में, अमल में अल्लाह खूब बरकत अता फरमाइए, ईमान में बरकत अता फरमाइए। अल्लाह अपनी मोहब्बत नसीब फरमाइए, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नसीब फरमाइए, अपने चाहने वालों की मोहब्बत नसीब फरमाइए, नफ्स और शैतान के फितनों से हमारी हिफाजत फरमाइए। अल्लाह जो मांगा वो भी अता फरमाइए, जो मांगना चाहिए नहीं मांग सके वो भी अता फरमाइए। अल्लाह बगैर मांगे अता फरमाइए, मांगने का सलीका अता फरमाइए। रमजान मुबारक के एक एक पल की कद्र करने की तौफीक अता फरमाइए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।